अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नासिर खान। आप लोग देख रहे हैं मेरा चैनल ज़ोब्लाइव। आज कुछ बातें करेंगे कार व मुकाबला है बाइक कि आखिर राइड किस चीज़ में ज़्यादा मज़ा करता है। कार में टूर करना अच्छा है या बाइक पर टूर करना अच्छा है। मैंने सेम रूट यानी क्वेटा टू ज़ोब्लाइव का सफ़र किया है और दोनों वीडियो को यकजा किया है। आप लोग खुद ही फैसला कर लें कि सबसे ज़्यादा देखने में कार वाली राइड की है या बाइक वाली राइड की है, तो अपने कमेंट नीचे ज़रूर दीजिए कमेंट बॉक्स में। कार में हम लोग बस सामने विंड स्क्रीन या साइड पर देख सकते हैं, मतलब चारों तरफ नहीं देख सकते। कार में ऐसा लगता है जैसे किसी कमरे में बंद और आप लोग खिड़की या रोशनदान से बाहर का नज़ारा कर रहे हो। कार में अगर नुकसानात है टूर करने की मज़ा नहीं देता, तो उसके कुछ फायदे भी है, यानी सख्त हवा और बारिश और बुरे मौसम में हर किस्म की कंडीशन में महफूज रहते हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बिठा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सामान रख सकते हैं। पर गाड़ी में एक और नुकसान भी है, इसका फ्यूल और ऑयल का खर्चा, मेंटेनेंस का खर्चा भी ज़्यादा है। गाड़ी का एक और नुकसान, अगर गाड़ी में आप तेज़ चलते हो तो ट्रैफिक में अगर फंस गए तो बाइक उससे जल्दी ही निकल जाता है। हमारा ये सफ़र यूँ ही कटता रहा, सुबह से शाम हो गई और अपनी मंजिल पहुंच गए। गाड़ी के अपने मज़े, बाइक के अपने मज़े। कुछ लोगों को गाड़ी को पसंद होगा, कुछ लोगों को बाइक का पसंद होगा। आइए अब मोटरसाइकिल यानी बाइक की तरफ उस पर थोड़ा तफसीरा डालते हैं। ये मोटरसाइकिल ज़्यादा महंगा भी नहीं है, पाकिस्तान में बस यही क्वालिटी हमें मिलती है। ये होंडा CB 150 है, इसी पे मैंने ये सारा सफ़र किया है। आप बाइक राइड की तरफ आते हैं, बलूचिस्तान से लेकर चाइना गेट तक मैंने इसी बाइक पे यानी होंडा CB 150 पर सफ़र किया था। बाइक पर आप
चारों तरफ देख सकते हैं, बल्कि ऊपर नीचे भी नज़ारे कर सकते हैं। जैसे आप किसी कमरे की छत पर खड़े हो जाते हो तो चारों तरफ नज़ारा कर सकते हो, बिल्कुल इसी तरह बाइक का भी राइड होता है। एक होता है बस के अंदर सफ़र करना और दूसरा है बस के छत पर। बस का अंदर वाला कार की तरह है और बस की छत वाला बाइक की तरह है। यानी बाइक पर अगर आप सफ़र करोगे तो हर तरफ नज़ारे कर सकते हो, उसकी अपनी ही फीलिंग है। यानी जैसे आप इस वीडियो में देख सकते हो, इस वीडियो में मैंने कुछ फुटेज पुरानी चाइना गेट वाली डाली थी और कुछ नई वो सेम रूट बीटा 2 ड्रॉप की है जिसमें हम लोगों ने कार में सफ़र किया था। बाइक का एक फ़ायदा है कि ये मेंटेनेंस, पेट्रोल और ऑयल का खर्चा इंतहाई कम है इसका। मोटरसाइकिल अगर अच्छी हो तो आप लंबे से लंबा सफ़र इस पर कर सकते हो। अगर इसके सस्पेंशन अच्छे नहीं हो तो मुश्किल आप 3-4 घंटे इस पे सफ़र कर सकते हो। मोटरसाइकिल में अगर सस्पेंशन अच्छे ना हो, सीट अच्छी ना हो तो नीचे आपकी तशरीफ 3-4 घंटे बाद दुखना शुरू हो जाएगा और पीठ वगैरह आप जल्दी थक जाएंगे। गर्ज है कि बाइक वाले शौकीन हज़रात भी ज़्यादा है और कार में सफ़र करने वाले शौकीन हज़रात भी ज़्यादा है। सब लोगों की अपनी अपनी पसंद है। वैसे अच्छी बाइक मुझे मिल जाए तो मैं बाइक पर ही राइड करूँगा। आप लोगों को क्या ख्याल है? सबसे बेस्ट कार में राइड करना है या बाइक में? अपने ख्यालात से ज़रूर आगाह कीजिए। एक छोटी सी कोशिश मैंने की आप लोगों के लिए, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगी। अगर पसंद आ गई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों से गुजारिश है कि सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वैसे आप कार या जीप को वहाँ ले जा सकते हो जहाँ इसके रोड कच्चा या पक्का हो, मगर बाइक आप वहाँ भी ले जा सकते हो जहाँ पर गद्दा या घोड़ा जा सकता हो। बाइक के लिए पार्किंग की भी ज़रूरत नहीं होती है। थोड़ी सी जगह अगर मिल जाए तो वहाँ खड़ी कर दें। खासकर बड़े बड़े शहरों में पार्किंग का बहुत ज़्यादा मसला होता है।